गुलशन यादव, आप कहाँ हैं? आपकी फरमाइश पर बहुत ही अच्छा सा रिंगटोन लेकर आए हैं, ज़रा सुनिएगा समझिएगा। तो चलिए सुनाते हैं। गुलशन यादव, अपने सारे काम छोड़कर कॉल रिसीव करने की कोशिश करें, क्योंकि कोई ख़ास आपसे बात करना चाहता है। हो सकता है कोई खुशखबरी आपके लिए आया हो, इसलिए देर ना कीजिए, जल्दी से फ़ोन उठाकर बात कर लीजिए। गुलशन यादव, प्लीज़ पिक अप द फ़ोन।